स्वागत है आपका सोनमार्ग में, जहां हर पल एक कहानी है और हर मंजर एक तस्वीर। श्रीनगर से सिर्फ 80 किलोमीटर की दूरी पर सोनमार्ग को मेडोज ऑफ गोल्ड के नाम से जाना जाता है। यहाँ के शाइनिंग ग्लेशियर्स, हरे भरे चरगा और क्रिस्टल क्लियर रिवर्स आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाते हैं। और अगर आपको एडवेंचर पसंद है तो यहाँ के ट्रैकिंग ट्रेल्स और रिवर राफ्टिंग का मजा लेना ना भूलिए। तो चलिए एक्सप्लोर करते हैं सोनमर्ग के इस जन्नत जैसा मंजर को, जहां हर पल यादों का हिस्सा बन जाता है। आपको ले जा रहा हूं कश्मीर के इस मैजिकल सफर पर इस वीडियो के जरिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और इस सफर का हिस्सा बनिए। ऐसी और भी वीडियोस के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो जरूर